انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. صدق الله العظيم. محفل کی قبولیت اور اہل ایمان مرحومین کی بخشش اور بیماروں کی شفا یابی کے لیے بیک زبان باواز بلند پڑھیں اللهم صل علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد مبارک. ذوق اور محبت سے بیک زبان منہ میٹھا کریں اور پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام صلاة والسلام عليك سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك سيدي يا رحمة للعالمين. صدر محترم مجاہد دوران عاشق نبی آخر الزمان علیہ التحیۃ والسلام لائق صد عزت و وقار حضرت علامہ مولانا مفتی امجد جمیل نقشبندی صاحب زادہ اللہ شرفاً ضلعی عبیر تحریک لبیک بکر میرے دائیں میرے بائیں تشریف فرما سٹیج تے جلوگر مقتدر علماء کرام بالاختصاص قاری قرآن قاری محمد حق نواز صاحب قاری محمد خلیل نعیمی صاحب میزبان محترم جناب صوفی غلام شبیر صاحب نصیر حسین صاحب نذیر حسین صاحب تنویر حسین اور اس خاندان اور برادری نے جملہ اراکین و ممبران برادران اسلام سامعین و حاضرین آج مورخا 19 اکتوبر 2023 تساں پراواں نے اس گرائیں وچ پہلی بار بندہ ناچیز و خاکسار میزبانہ نے پیار پری دعوت تے راول پنڈی تو اچھی اپنی خدمت عالیہ وچ حاضر ہے. سارے ماڑے برا دعا باؤ اللہ کسے نہ آیا خالی نہ موڑے سارے چولیاں پر کے گچو پیار نال بیسو تے پیار نال تقریر ہو سی ٹھنڈے مجمع چ میں تقریر کدے نہیں کیتی ادھر مینوں مجمع اچائی نہ ہونا ہے جڑا کدے کدے نبی پاک نے نام تے اور نظام مصطفیٰ کے لیے تمال شمال بھی پانی پوے تے پا لوے. جی ہاں بالکل جڑے پیچھے میرے برا بیٹھے ہو ذرا تگڑے ہو کے پویو. ہاں جی میں پٹواری خطیب ہاں تے میں تقریر پڑھن نہ آیا بھی تسی سمجھو بھی میں پڑھ کے ٹر جاواں نعت اور چیزے تقریر اور چیزے اے نہیں بھائی آتے ہاتھ رکھاں تے پڑھ کے ٹر جاواں پڑھن ماڑے کول نہیں ہونی ادھر میں تقریر کرن آیا پڑھن نہ آیا. اللہ تانوں رنگ لائے جینا بندہ بولنا نے موئے کدنے نے بولے تے میں بھی قبرستان میں جنہ نے آیا جینیا جاگنے سرکار نے نوکراں خطاب کرنا ہے. مہربانی ہے جنہ پراوا نے ہاتھ نہیں پے اٹھنے میں کہہ سمجھا کار والے نال وعدہ کر کے ٹرے ہو میری ماوا بھن بچیاں بھی اج کثیر تعداد نے اندر اس محفل شریکن وہ دور بہ کے مجھ نہ چیز طالب علم نہ خطاب پہ سننیاں جڑا بندہ نہ بولیا میں سمجھا گا اپنے کار والے نال وعدہ کر کے آیا میں مولویرا نہ منہ تکن جلیا ہی میں بولنا جھالنا کوئی نہیں ہاں وہ بندہ نہ بولے سردیاں نہیں ٹھنڈیاں راتن کدھر سائیں ڈانگا لے کے مگر نہ پی جامن باقی تو سبحان اللہ بولو
मेहरबानी मेहरबानी। मैं तुहानू बार बार एक गल अखवाणा सोहना ना लगना, भाई बोलोगे तो मैं बोलांगा। मैं तुहाडे रबते नाल तकरीर करनी है, बस तकरीर शुरू आ। टाइम घट ही पैंडा मेरा लंबाई, सफर मेरा वेखो ते अपनी दाद वेखो। पांच नबी हैं जिन्हें जलील उल कद्र और उल उल आजम होने का शर्फ हासिल है। उनमें हजरत ईसा का नाम नामी इसमें गिरामी शामिल है। कौम बड़ी लाडली ते बड़ी चहती सी, सारी एक दिन रल के आ गई। आनिए तू अल्लाह ना नबी है, फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह। माड़े सिरे ते रब सोने नबूवत नहीं पगड़ी रखी है, हुण तकसो ता तां गल करदा। आहणी है जिस अल्लाह तुहाड़े सिरे ते रहमत नहीं पगड़ी रखी है ना, उस रब की आख भई हुण पक्की पकाई भेजे, हुण पेड़े नहीं बढ़ने। मेरा ख्याल है इस तो सादा मेरे को अंदाज कोई नहीं, भाई तुहानू अगर ये भी समझ ना आवे ते पखर वाली ते मैं जानना कोई ना ने यही दाल साग है ने। जिस रब तेरे सर ते नबूवत नहीं पगड़ी रखी है ना, उस अल्लाह नू आख भई हुण पक्की पकाई भेजे, हुण चुल्हा गर्म नहीं होना, आंडी नहीं तपनी, तवा नहीं गर्म होना, पेड़े नहीं बढ़ने। अल्लाह ने नबी परेशान हो गए, गोरे गोरे हाथ उठाए, चेहरा आसमान वल उठा के आने सोने फिर आ गए नहीं भेज। जड़ी दुआ मंगी ना अल्लाह ने सोने नबी पाक ईसा ने, वो अल्लाह की अड़ी चंगी लगी कि कुरान के लफज बना के हुजूर के सीने पे उतार दी। मैं उत्थों ही तकरीर शुरू करनी आ, उत्थे ही आके मुकानी आ। मैं जड़ी सड़क एक बारी नप के ना ना, वो मैनू मुजफ्फरगढ़ कड़ खड़ा है, मैनू मुल्तान कड़ खड़ा है, मैं फिर वह ना ही बदलना। मैं इतों ही शुरू करनी आ, इतें ही मुकानी आ। मैं उन्होंने मौलवियों चु नहीं हाँ, दो गल्ला उधरों पकड़ा, दो उधरों खिचड़ी बढ़ा के टुर जावा। ना मौलवी ना की आप पता लगा है, ना बंदियां की पता लगा है, भाई मौलवी ना असा की बाया कैब है। रब्बना ए हमारे रब, अंजिल अलैना, नाजिल कर हम पर माइदतन दस्तरखान, मिन समा आसमान से जब दस्तरखान उतरेगा, तकून लना ईदन लि अव्वलिना व आखिरिना, वो दिन ना सिर्फ मेरे लिए ईद होगी बल्कि हमारे पहलों के लिए भी ईद होगी, हमारे पिछलों के लिए भी ईद होगी। ए माड़े जोड़े हथनी ते ए माड़ी चोलिया, खैरात बननिया ते पाई नहीं बननी, तो दसी जरूर भाई नहीं सी बननी ता नहीं दिती। मैं पूछना चाहना जिस दिन रोटी आए वो दिन ईद का दिन बने, ते जिस दिन वो नबी आए जिदे सदके अल्लाह रोटियां अता फरमाइया ने। नहीं नहीं पिछे वाले रह गए हो, जमाने भर विच मैं फिर के तकिया। मैं हुण तुहाड़ी सरैकी चाण लगा जे वेड़े तुहाड़े बड़ा लगा। जमाने भर विच मैं फिर के तकिया है, दाता कौन है, मवाली कौन है, कौन राफजी ते कौन नजदी ते पंज तन दे दरदा सवाली कौन। क्या बात है, आप नहीं हाथ उठा रहे, ये माँ ना दूध पिया बोल रहा है, ये प्यो ना लुकमा हलाल बोल रहा है। जिसकी माँ गाने गा के लोरी दीती होवे, उसने पुत्र इस्लामाबाद और लाहौर मुल्तान के नाइट क्लब में बोलता है। जिसको माँ ने कुरान पढ़ के लोरी दी हो, उसका पुत्र मुस्तफा के नाम पे बोलता है सलाम दिया हो। अल्लाह तुहानू रंग लाए, ये मयार कायम रहे। जमाने भर विच मैं फिर के तके आ, दाता कौन है, मवाली कौन है, कौन राफजी कौन खारजी ते कौन खारशी। एक नवा फिर आया ने अजकल, कौन खारजी कौन खारशी ते पंज तन दे दरदा सवाली कौन है। किसे नू चंगा लगे ना लगे, मुफ्ती अमजद जमील साहब हुण ते मैं तक के भी दस देना, हरामी कौन है हलाली। नाराए हैदरी हैदरी, ताज दारे खत्मे नबुव्वत। शौक रहा तो इंशाअल्लाह वादा रहा तुसा पखर वाले नाल पिंडी चू जरूर आया। पीर वधाई किसे की नहीं खड़ना, या मदीने खड़ना है, या मक्के खड़ना है, या नजफ खड़ना है, या करबला खड़ना है, या यतीम खाने चौक लाहौर खड़ना है। पहुंच गए ना अद्धे बंदे, अद्धियां तो ज्यादा पहुंच गए। जिन्होंने मुफ्ती अमजद जमील नक्शबंदी साहब जैसे बंदों ने तरबियत की हो, यतीम खाने पहुंच जाने अल्लाह ने फजलो करम नाल। अल्लाह आपको इज्तियां अता फरमाए, सलामतियां दे आओ माड़े हो भराओ ते माड़े हो बच्चियो ते माड़े हो बुजुर्गो। एक मौलवी साहब मैंने मिले, दुई पार्टी ने, दुई पार्टी समझने हो ना। हाँ जी हाँ जी, मैं इशारा देना जिन्हों का बन्ना शन्ना साझा है वो थले तको, बाकिया जे टना टना बोलन दुई पार्टी दुई पार्टी दुई पार्टी बिकी आने ना। मौलवी साहब ये दो ईद होनी नहीं, ये त्री ईद नू कित्थों जा कलावा ठोक आई, दो होनिया नहीं वह खुदा ने बंदिया। मैं कितनी होनिया आना, दो ईद उल फितर और ईद उल अजहा, बस
त्री कोई नहीं है, कितू जा कलावा मारे आई। मैं क्या कितनी होनिया ने मौलवी साहब आना दो। मैं क्या हवाला मैं देना, नोट करो। सरकार फरमाने ने इन यौम अल जुमुआती यौम ईद लिल मुस्लिमीन, जुमे का दिन मुसलमानों के लिए ईद का दिन है। मैं क्या मुल्ला जी साल नहीं बेवंजा आईया ने संभाले हो कितनिया ईदा ओ बोलो वास्ता खुदा ने कितनिया बेवंजा। सरकार फरमाने मिन तिसा इला सलासत अशर मिन शहर जिलहज, जिलहज के पांच दिन जिनमें मोमिन मुसलमान तकबीरात तशरीक पढ़ते हैं वो अहले ईमान के लिए ईद के दिन है। बेवंजा थे पांच सतवंजा। सरकार फरमाने जिस दिन मोमिन मुसलमान गुनाह न करे वो दिहाड़ा उस वस्ते ईदी ना दिहाड़ा होना है। सतवंजा थे एक बोलने जाओ जिन्होंने रियाजी ठीक है, जिन्हें पीरियड अटेंड नहीं किए ना बोलो ना यार खैर हो गई है। सतवंजा ते एक आहा अठवंजा। सरकार फरमाने जिस दिन मोमिन की मरने टाइम नबी पाक ना कलमा पढ़ना नसीब हो गया है वो मोमिन वस्ती ईदी ना दिहाड़ा है। अठवंजा ते एक उनाठ है उनाठ। अजकल है जरा फेसबुक से टिकटॉक मॉडल है ना इन्हों को ने पता उनाठ कितने ना उनाठ हो गए। चार जड़े बैठे सन एक जगह से इधर तो मैं आख्या कितने ना उनाठ होने एक जाक त्रै जड़े थले तक लग पाए उन्होंने को अन्या ठिकाणा सरदार सी आना मैं दसा मैं क्या दस आना चाली ना उनाठ मैं क्या उरा दसी ने मैं सची भी आना इधर एक को ने पता जागत की कितने नौ नाठ होने ए जड़े बुजुर्ग जड़े बैठे हो ना इन्हें की पता है भाई कितने नौ नाठ होने। हाँ सरकार फरमाने जिस दिन मोमिन का कबर से बेड़ा पार हो जाए वो मोमिन के लिए ईद का दिन है। उनाठ थे एक गिरने जाओ मैं बार बार प्याना गिरने जाओ। सरकार फरमाने जिस दिन मोमिन पुल सरात तो खैरी लंघ जाए ईदी ना दिन है। इकाठ ये मुफ्ती जमील साहब मेरा साथ पे देने तो तुम कोने आटे दिलूण पे रलाने मजी मजी नहीं पैना होनी तको फिर पेटी पर आई काम पे आने ना तुम कि बीमारी ना इलाज हो और इधर तको। सरकार फरमाने जिस दिन मोमिन कुल सरात सुखैरी लंघ जाए ईदी ना दिन है और कयामत के मैदान में बख्शिश हो जाए ईद का दिन है और परोज हशर जन्नत विच खैर नाल पैर रखते हैं ईदी ना दिन है। मैं क्या मुला जी त्रेठ आइया ने तगड़े रवे नहीं ना यार वारसी साहब खुदा ने बंदे तू पटड़ी लथे हैं ते मिकी भी लाना। मैं क्या क्या हो आना ये जड़िया तू ईद आखिया ना खुदा ने बंद ये छोटिया ईदा मैं वड़ी ईद नहीं गल पिया करना वड़िया तो दो ही होनिया ना ईद उल फितर और ईद उल अजहा। मैं आख्या मौलवी साहब मेरे ख्याल छोले दे कई तुम भी पढ़ने रहे हो कितनिया वड़िया आना दो। मैं आख्या हवाला मैं देना नोट करो। सरकार फरमाने इन यौम अल जुमुआती सैयद अल अय्याम व अअज़मुहा इंद अल्लाह मिन यौम अल फितर व यौम अल उधिया, जुमे का दिन तमाम दिनों का सरदार दिन है, ये छोटी ईद से भी बड़ी ईद है, बड़ी ईद से भी बड़ी ईद है। हुण जिहड़ा बंदा ना बोलिया मैं पुछांगा कि क्यों नहीं बोलिया। सहाबा ने हाथ बन के आखिया सोने हो गरीब नवाज जो लजपाल जो ये जुमा इतना वध गया भाई वड्डी नालों भी वध गया छोटी नालों भी वध गया वजह क्या है। सरकार मुस्कुरा के बाया फरमाया फी ही खुलका आदम, ये इसलिए पड़ गया है कि इसमें आदम की तखलीक हुई है। मैं हाथ उठा के पूछना चाहना है मेरे जोड़े हाथ नहीं भला करी ओए पखर ने भरावा ये मिट्टी मेहमाना दे कदरदाना दी मिट्टी है, ये शहीदियां शहीदा ते गाजियां दी मिट्टी है, ये नबी ने नौकरानी सरजमीन है। पखर की मिट्टी को उठा के सूंघ भी लिया जाए ना तो मुस्तफा की खुशबू आती। तुसाना बोलिया गिला लैके जावांगा। साहबा आख्या हुजूर एडा वध गया भाई छोटी नालों भी वड्डा ते वड्डी नाल वड्डा। फरमाया फी ही खुलका आदम, इसमें आदम की तखलीक हुई। जिस दिन आदम आए वो जुमा छोटी ईद से भी बड़ी ईद, बड़ी ईद से भी बड़ी ईद। मैं पूछना चाहना जिस दिन वो नबी आए जिदे सदके आदम तो ईसा तक नबिया नु नबूवत मिली है उदी आमद दा दिन कितनी वड्डी ईद। एक बंदा हजरत उमर बिन खत्ताब की बारगाह में आया, हाय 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 आके आना तुसा ने नबी ते एक आयत लथी है ओ आयत होवे यार साढ़े कोल ते असी ईद मनाई यार। आपने फरमाया है वो कड़ी आयत है आना अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना, आज का दिन मैंने तुम्हारे लिए दीन कंप्लीट किया और बतौर इस्लाम मैं तुमसे राजी हुआ। ए अगर होवे यार असा कोल असी ईद मनाई यार। आपने फरमाया जिस दिन उतरीए ओ दिहाड़ा भी याद है, जिथे लथीए ओ जगह भी याद।
जुमे ना दिहाड़ा सी ते अरफात ना पिड़ सी। जुमे ना दिन भी एले ईमान वस्ती, ईदी ना दिहाड़ा है ते अरफात विच गुजरिया, यौमे अरफा भी ईदी ना दिन ने। तुम एक ईद मनाते, सुन जुमला उमर बिन खत्ताब दा, हुमा लना ईदान, हम दो ईदे मनाते। किताब ना ना नोट कर, किसी बंदे नूं बाद विच परेशानी ना होवे, मौलवी साहब कड़ी किताब ना हवाला है। जदों ना पैड़ा आया ना इंजीनियर मुहम्मद अली मिर्जा, तो हूँ जाकत असा को हवाले मंगने ना आने ना हवाला दो ना। मैं आख्या मैं हवालिया नाल किताबा भरिया, लाइब्रेरिया भर गए उलमा, उन्होंने उम्र गल गई, लिखणिया लिखणिया सरकार दीआं शाना। लेकिन मेरा यह सवाल है, ये गल मैं इंजीनियर मुहम्मद अली मिर्जा की अकैडमी ने सामने की आ, जलम तीन दिन पहले मेरा खिताब सी आ, नट से मौजूद ही। मैं आख्या तू एडा ही वड्डा पहलवान है, तो जना बनना सामने आ, अपनी पटारी, अपनी किताबा, अपने सवाल, अपनी क्वेश्चन, अपने बंदे, अपने सारे, ये आना उलमा ने सामने बह। तेन पता चले भाई कितने वीर लाइए तो सौ बढ़ना है, तेन मार्केट ना पाओ पता लगा तू बाहर आ। हमारे पास अल्लाह के फजल से ऐसे ऐसे उलमा हैं, तीन मिनट तू उनके सामने बैठने की जरूरत नहीं कर सकता। तू आखना उस फलाने है लिखे है, फलाने है लिखे है, अंदर बैठा रहे। एक बात एंड पे सुनाऊंगा, लेकिन मैं इतने गल कर लगा, आया नबी के जिक्र के लिए भी किसी हवाले की जरूरत है? कदे इंज भी होया हीर ना जिक्र अच्छा है तो रांझा आके हवाला चाहना है, लैला ना जिक्र अच्छा है तो मजनू आके हवाला चाहना है, सस्सी ना जिक्र अच्छा है तो पुन्नू आके हवाला चाहना है, ओए शमा ना जिक्र अच्छा है परवाना आके हवाला चाहना है, फुल ना जिक्र अच्छा है बुलबुल आके हवाला चाहना है, पानी ना जिक्र अच्छा है मछली आके हवाला चाहना है। बोलते मर्जी ना बोल, मेरा जोर नहीं। अगर शमा के जिक्र पे परवाने को हवाले की जरूरत नहीं है, तो मोहम्मद के जिक्र के ये दीवाने को भी हवाले की जरूरत। अल्लाह आबाद रखे आपको। किताब ना ना नोट करो, अत्तनवीर फी मौलद बशीर व नजीर, ये 1000 साल पुरानी किताब है और सबसे पहले मीलाद के उनवान पे लिखी गई है। मेरा वैसे ईमान ये है कि मेरे नबी ना मीलाद उस दिन शुरू हो गया सी जद उस सिद्दीक ने मुसलमा कज़ाब नी मुंडी लाई सी। हाय हाय, और सिद्दीक ने मुसलमा कज़ाब को गिरा के मेरे नबी का मिलाद मनाया, उमर बिन खत्ताब ने कैसर और किसरा को झुका के मेरे नबी का मिलाद मनाया, हजरत उस्मान ने कुरान के मुख्तलिफ नुस्खों को जमा करके नबी का मिलाद मनाया, मौला अली ने खारजियां लम्मा पा के नबी ना मिलाद मनाया, आमद बिन हम्बल ने कंड से कोड़े खा के नबी ना मिलाद मनाया, अबू हनीफा ने जेल में मार खा के नबी ना मिलाद मनाया, और पीर मेहर अली ने बाद शाही मस्जिद से मिंबर से खलो के गुलाम अहमद कादियानी नू ललकार के नबी का मिलाद मनाया, और फैजाबाद की सरजमीन में खादिम हुसैन रिजवी ने गोलियों की छलकार में नबी का मिलाद मनाया। और कड़ा मिलाद होना, पागला तो चलिया। हाँ, किताबा दो नोट कर, अत्तनवीर फी मौलद बशीर व नजीर, ये लिखने वाले कौन है? इधर हाफिज अबुल खत्ताब, उमर बिन हसन बिन अली बिन मुहम्मद बिन फर्रा बिन दहिया कलबी। ओए होए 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 होए, ए ओ दहिया कलबी ये जिन्हों हुजूर ने फरमाया माड़े सामने बवया कर, मुहम्मद दा दिल कर दा तेरा चेहरा तक्का, आए कायनात जिस नबी के दीदार को तरसती है वो मुस्तफा दहिया को कहता है मेरे सामने बैठा कर तेरा चेहरा तक्का। ए ओ दहिया कलबी दी औलाद है जिन्हें सब तो पहले नबी पाक ने मिलाद पर किताब लिखी है। दूसरी किताब अब्दुल मुनज़्ज़म शेख अब्दुल हक आल आबादी, ये दोनों किताबें आल सुन्नत के हाँ मुसल्लम और मुस्तनद हैं। इन दोनों किताबा ना हवाला ना होवे, आइंदा तो बाद नक्शबंदी साहब ने सामने वादा है वीडियो कैमरे ने अगे कि मेनू तकरीर ना हक नहीं, अगर मैं हवाले दिखा दें तो फिर तेनू आखांगा लड़ाई ना करिया कर तारीके लबै कलिया नाल, जदू रबीउल अव्वल ना चन चढ़े तो तू भी कोई छोटा जिहा झंडा ला दे। लड़ाई नहीं करनी, लड़ाई नहीं करनी। हाय हाय हाय, हाँ अल्लाह आपको आबाद रखे, तो थोड़ी बहुत सुर शुर भी मैं ला लेना। अज सादा ही काम जान दें या सुर ला दें थोड़ी जी? अच्छा अच्छा अच्छा, सब तो पहले मुफ्ती साहब बोले ने भाई सुर लाओ भला करो, तो मैं सुर लाना होना एक गल अक्सर तकरीर भी आखना होना, नईमी साहब भी सुनी उसी, कारी हक नवाज हो माड़ा भरा पिछे बैठे उस भी सुनी उसी, और जनाब सूफी गुलाम शबीर साहब के बच्चों ने भी सुनी होगी। अल्लाह इन्हों के हत्थों को किसी कमी ने दुनियादार का सवाल ही ना फरमाए, और पैसे लोगों को बड़े होने लेकिन कंजरा उपर उन्होंने हाथ ही नहीं रुकने, जा रहे होने पैसे। वो दौलत को सलाम है जो खुदा के नाम
नाम पे कुर्बान है, मुस्तफा के नाम पे कुर्बान। एक बात मैं तकरीर में कहा करता हूं, आज सुन लो, अगर लुत्फ आवे थे बोलना है, मेरठ दी सुभान अल्लाह है ते देई सिफारिश दी रखी अपने कोल, मैं होना सुन्नी बेसुरा होना ही नहीं, सुन्नी होना ही हो है जिसनी नबिया नाल भी सुर चंगी होवे, वलिया नाल भी चंगी। आहा, सुन्नी होना है जिसनी सहाबा नाल भी सुर चंगी होवे, आले बैत नाल भी चंगी होवे। किबला मुफ्ती जमील साहब के हाथ चूम के एक फितरा देने जा रहा हूँ, ये मेरे मसलक की जान है, पहचान है। सुन्नी ओए जिसनी हुसैन नाल भी सुर ठीक है, अबू बकर नाल भी सुर ठीक है। और जिस बंदे दे मत्थे ते वट आ जाए, मेहरबानी करे ते अल्लाह दा नाम अन्ने मस्त महफिल चुबार चला जाए। अगर ऐथे बहना चाहता है ते अगली तकरीर विच उंगलियां कान विच पा लवे। सुन्नी वो है जिसकी हसन से भी सुर ठीक होती है, हजरत अमीर मुआविया से भी सुर ठीक होती है। साइयां नूं भौंकण वालिआं उत्ते दुनिया लानत ढोणी रहसी, जिसनों रिजवी थुर थुर कीती उसनों थुर थुर होंदी रह। अच्छा एक फिक्रा देने लगा ने बखरा लियो, मैं मोरमा तकरीरां कीतियां ने, खुदा नी कसम है लोकां काले ला के सावे ला छोड़े। आबाद रखे कारी साहब, तुहाड़े नारे ते मैं कुर्बान। ये समझो मैं तुहाड़े वास्ते फिकरा पिया बोलना, जेड़ा बंदा आखे मैं 12 इमामों को मानता हूँ, मैं अबू बकर को नहीं मानता, उससे बड़ा कोई फनकार ही कोई नहीं, रावलपिंडी नहीं, लकी रानी सर्कस रहा। ओए मैं आखिया चले आ 12 इमामा ना शजरा सिद्दीक तू बगैर पूरा ही नहीं आना, चले आ बचपन में फौत हो गए, अब्दुल रहमान मोहम्मद जवान हुए, दुआ की शादी हुई, अब्दुल रहमान अल्लाह ने बेटी दी और मोहम्मद अल्लाह ने पुत्र दिता। अब्दुल रहमान अपनी धीऊ नना असमा रखिया, मोहम्मद अपने पुत्र नना कासम रखिया। इन्हां दोवां नी शादी कराई, जोड़े नू अल्लाह ने बेटी अता फरमाई, ना उम्मे फरवा रखा। उम्मे फरवा जब जवान हुई बाले होने के बाद, अल्लाह ना ना ही मेरा जुमला रोली नहीं पखरनिया रेता विच मैं नाराज होके जावांगा, मेरी मेहनत ही। उम्मे फरवा जब जवान हुई, रिश्ता मांगने के लिए कोई और नहीं आया, इमाम जैनुल आबिदीन तशरीफ लाए। नोट करो जागतो है, नोट करो हमारे जुमले होए। उम्मे फरवा का रिश्ता इमाम मोहम्मद बाकर से तय पाया, इमाम बाकर और उम्मे फरवा की जोड़ी नू अल्लाह ने जेड़ा पुत्र देता, आहा, ना जाफर सादिक रखा। जाफर सादिक जवान हुए, शादी हुई, अल्लाह ने बेटा दिया। नाम उन्होंने मूसा काजिम रखा, मूसा काजिम जवान हुए, शादी हुई, अल्लाह ने बेटा दिया। नाम उन्होंने इमाम अली रजा रखा। मैं ईरान के शहर मशहद में 21 दिन इन्हां दे दरबार से चोली उठा के बैठा रहा। मैंने शेख सादी के मजार से हाजरी का शर्फ मिलया है। इमाम अली रजा के मजार पे 21 दिन मैंने हाजरी दी है। इमाम अली रजा जवान हुए, शादी हुई, अल्लाह ने बेटा दिया। नाम उन्होंने अली तकी रखा। अली तकी जवान हुए, शादी हुई, बेटा हुआ। नाम उन्होंने इमाम अली नकी रखा। नकी जवान हुए, शादी हुई, अल्लाह ने बेटा दिया। नाम उन्होंने इमाम हसन अस्करी रखा। हसन अस्करी जवान हुए, शादी हुई, अल्लाह ने बेटा दिया। नाम उन्होंने इमाम मोहम्मद मैदी रखा। और मैं आख्या चले आ इधरू आएगा ता अबू बकर, इधरू आएगा ता। लुत्फ आया ही ते बोल सुभान अल्लाह। मैं हर देग ना चमचा नहीं हाँ, मैं हर सब्जी फिट होने वाली सब्जी ना, आलू ना, भाई बैंगन विच भी फिट थे, कद्दू विच भी फिट थे, गोश्त विच भी फिट थे, गोभी विच भी फिट, ना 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 ना, ठोक बजा के बयान करना। मेरी तनख्वाह कोई दुनियादार नहीं देता, मदीने का ताजदार भेजता है, हर महीने पूरी आंदी है, एक रुपया भी घट नहीं आंदा। तो मैं क्यों नौकरी करने लई डंडी मारा, अगर तू ही टना टाने ते बोल, नहीं तो थले तक ते अगे चलिए। टना टन जेड़ा वो बोले, अल्लाह के फजलो एहसान से अल्लाह हमें सहाबा का नौकर बनाए, आले बैत का नौकर बनाए। एक बंदा मैनू मिलिया मोहरमा विच, मैनू आना मौलवी साहब, एक के दोनों जा कलावा मारे, सहाबा भी ते आले बैत भी, किसे एक कश्ती पैर रख पार चढ़ से। मैं क्या चाह,
सहाबा ते आले बैत दुआ नू मन्ना के तां चढ़ा गया आड़ा ना किसे एक कश्ती पैर रख मैं कि अल्लाह ने तेनू दो अखा अता कीतियां एक सजी एक खब्बी बस मैं थोड़ा पार लाण लगा इत्थे हथ रखण लगा थोड़ा जिहा मेरा साथ दिओ भला करिओ मैं कि अल्लाह तेनू दो अखा अता कीतियां एक सजी एक खब्बी ए दस बई इन्हां विचों एक बार कढ़णी है केड़ी कढ़ा मैनू आड़ा तौबा करो खुदा ने बंदे एक करूँ माड़ियाँ अखा कढ़ूँ मैं आख्या ना कढ़ना तुझे अल्लाह ने दो आंखें अता की हैं सुनियों को भी अल्लाह ने दो आंखें अता की हैं एक आंख से वो सिद्दीक को देखते हैं दूसरी आंख से अली पाक को देखते हैं मुझे अगर जिस्म की दोनों आंखें प्यारी हैं ना तो मुझे ईमान की दोनों आंखें प्यारी हैं हाँ चलो थोड़ा पाग ला दे ये मुफ्ती जमील साहब बंदे परेशान पे होने भाई मौलवी साहब ने बुलाया सी सुर वस्ती इन्हें बिल्कुल चिट फट देता है कम तो मैं एक गल करना होना भी मौलवी हो गया सुर आला तो बगैर सुर तू लोगों को सुभान अल्लाह खवा लवे ना समझो मौलवी कोई शह है गोलड़ा पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर गिलानी आ फरमाते हैं लोग आंखों से अश्क बहाते हैं तो गम में कुछ है सर सजदे में झुकाते हैं तो हरम में कुछ है ऐसे किसी पे कोई मरता नहीं नसीर हम पे कोई मरता है तो हम में कुछ है चलो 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 ग्रामीय कदर अहबाब मेरे आका करीम हुजरे दे अंदर और सहाबा किराम मस्जिद नबी दे वेड़े विच अचानक हुजूर दे हुजरे दा पर्दा हटिया सरकार बार आए और गुलामां दे दरमियान आके खड़े होके फरमाया मा अजलसकुम ए क्यों बैठे हो ते किवें बैठे हो या नबी अल्लाह जलसना नज़्कुरुल्लाह व नहमदुहु अला मा हदाना लिल इस्लामी व मन अलैना बिकुम या नबी अल्लाह असी तां बैठे हां असी अल्लाह दी हमदो सना कर रहे हां कि उन्हें तुहाडे जिहा सोहणा नबी सानू अता फरमाया है असी कह रहे हां या अय्युहन नबी इन्ना सल्लाक शाहिदाँ व मुबशराँ व नज़ीराँ व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा असी कह रहे हैं व मा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا نبی پاک نے نوکراں نوں دائیں کندھے تو بائیں کندھے تک اور سر دیاں بالا تو پیر دیاں ناخن تک مانا خیز نظر لال ویکھ کے فرمایا اس سے گل وستی بیٹھے ہو تے ایدے تے قسم چاؤ ہوئے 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 صحابہ کہنے واللہ ما جلسنا الا لہذا اللہ دے نبی اسی قسم چاہنے اس سے کم مستی میں ٹیزا آپ نے فرمایا میں تھوانوں قسم کسے بے اعتباری دی وجہ تو نہیں اٹھوائی بلکہ میں اندر سا تسی بار ویڑے وچو اخبرنی جبریل جبریل امین میرے گھر آیا آگے کہندا سنیا تسی اندر اور نوکر بار بیٹھ کے میلاد پہ مناندے جے اور ان اللہ تعالی یباہی بہم الملائکہ اللہ فرشتوں میں بیٹھ کے ان پہ فخر کر رہا ہے صوفی غلام شبیر صاحب دی دعوت تے آن والے میرے ویرو ثابت ہویا جہاں نبی کا میلاد ہوتا ہے وہاں اللہ اپنے بندوں پہ بندوں کو پہ فخر کرتا ہے فرشتوں میں بیٹھ کے اور ہم سنی اسی لیے قریہ قریہ بستی بستی کہہ رہے ہیں فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سبھی دے منا حضور آ گئے ہیں مل کے کہیے میرے ساتھ حضور آ گئے حضور آ گئے ہیں
ਸਾਡਾ ਆਹੀ ਲੱਗਦਾ ਨਾਲੇ ਜਾਫਰੀਆਦਾਂ ਦੀ ਉਹ ਨਾਲੇ ਸਾਡਾ ਮਾਹੀ ਲੱਗਦਾ ਨਾਲੇ ਸਾਡਾ ਮਾਹੀ ਲੱਗਦਾ ਨਾਲੇ ਜਾਫਰੀਆਦਾਂ ਦੀ ਕਮਾਦ ਹੈ ਨਾ ਤੁਸਾਂ ਜਿਸ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਇਤਨੇ ਕਮਾਦ ਹੋਣ ਨਾ सूर बढ़ जाए ना सूर लबड़ा नहीं आ उस मुल्क का नलायक वजीर आजम कहता है मैं चीनी रशिया से मंगवा रहा हूं जिस मुल्क विच पखर ते चांग ते फैसलाबाद ते ओकड़ा ते साईवाल ते सरगोदे जाए जिले होमन जिन्हानियां जमीना सोना पियां उगलनी होमन उस मुल्क का नलायक वजीर आजम कहता है मैं गंदम बल्गारिया से मंगवा रहा हूँ एक आना है ओ चोरे दुआ आना है ओ चोरे पीटीआई आनी है पीपी खा गई पीपी आनी है पीटीआई खा गई और पीटीआई आनी है नून आले लुट के खा गए मैं क्या तुम सारे ठीक हो तो केड़ी कुत्ती पांडा चट गई नंबर प्लेटा ला के आ जानियां कदे नून ने ना ते कदे बल्ले ने ना ते कदे पीपी ने ना ते तुसा सानू लुट के लै गए हो लेकिन हुण जरा अखा खोल लो सर्वे आ गया जे और सर्वे में तमाम अखबारात ने लिखा है पाकिस्तान की 55% आवाम इस वक्त क्रेन ते मोर लाना चाहती तुसी भी लाना चाहते हो ते बोलो नहीं लाना लाओगे और सर्वे आ गई सर्वे 55% आवाम इस वक्त ए तंग आ गई है आवाम और इंशाल्लाह वो बाबे खादिम का ख्वाब पूरा होने के करीब है मौलाना नियाजी का ख्वाब पूरा होने के करीब है पीर सैयद जमात अली शाह ने जिस बुनियाद पे कायद आजम का साथ दिया था वो ख्वाब पूरा होने के करीब है इंशाल्लाह दीन तख्त पे आएगा मौलाना नूरानी का नारा भी बजेगा और खादिम हुसैन रिजवी का भी नारा लगेगा इंशाल्लाह ते बोलो ना यार आए दो किताबां मैं हवाला दिता है दो किताबां दा उन्हां दो किताबां जो फिर मैं दूई गल सुना रहा हूं मेरे आका घरों बाहर निकले अचानक सरकार ने कन्ना ते पैरां दे खड़कार दी आवाज आई ए पीछे आण वाला कौन है इदा नाम हजरत अबू दरदा है ओ दर्दमंदों से ना पूछ कहां बैठ गए तेरी महफिल में बैठे जहां बैठे सरकार दा चेहरा अगे वे आपने मुड़ के पीछे नहीं वेख्या मेरे पीछे कोई आ रहा है एक मुल्ला मिंबर ते बह के लोगों नूं पिया कहंदा है नबी नूं ते कण पिछे दा पता नहीं सरकार नूं ते दीवार पिछे दा पता नहीं मैं आख्या कलमा पढ़ के क्यों गुमराह हो गया आ मैं तेनूं दसना मेरे आका दा चेहरा अगे वे अबू दरदा पिछे पिछे चलदा आ रहा है इधर वेखे सारा मजमा मेरे नबी ने अपनी उंगली नूं अपने कंधे ते खड़ा कीता और खड़ा करके फरमाया अबू चलो चलो कल सुभान अल्लाह बोल लवे तकरीर आज सुन लो फखर आ लो सुभान अल्लाह कल बोल लवे लेकिन गल माड़ी है सुननी आज ते सुभान अल्लाह कल बोलनी आज नहीं आज ही मुकाओ तकी जा सी अबू दरदा है या नबी अल्लाह तुहाडा नौ कर फरमाया ते कुछ जुलिया है सरकार जिथे तुसी जुले हो मैं क्या रात का टाइम है तुसी कल्ले घरों बाहर निकले हो तुहानू कोई नुकसान ना दे जाए मैं भी तुहाडे नाल नाल चले आओ हजरत अबू दरदा कहंदे ने हुजूर ने एक मोड़ कटिया दूआ कटिया त्रीआ कटिया चौथा कटिया एक दरवाजे के सामने मदीने के ताजदार जाके खड़े हो गए ये दरवाजा हजरत आमिर अंसारी साहबी का दरवाजा दरवाजा खड़काया अंदरों किसे बंदे कुंडा लाया और मैं भी हुजूर नाल अंदर दाखिल होया असा मंजर वेख्या बड़ा अजीब के घर का मालिक लकड़ी के तख्ते ते हाथ बन के खड़ा है और आमिर अंसारी कुछ पढ़ता जा रहा है और खानदान ते बरादरी सामने बह के वाह वाह कर दी जा रही है सरकार जू ही अंदर आए उन्हें अपना कम छोड़ के किसी ने हाथ चूमे किसी ने पैर चूमे सरकार ने मेरे आका ने आमिर बुलाया बुला के फरमाया माफ़ालता एके प्या करना से
मैं लकड़ी ते तख्ते ते हाथ बन के खड़ा से कुछ पढ़ता जा रहा से और खानदान बरादरी अगे वाह वाह कहनी जा रही सी इक्के प्या करदा से आमिर कहंदा हुजूर मेरे बच्चे तुहाड़े कदमां ते कुर्बान जान मेरी आदत है मैं हर साल मिलाद वाली रात अपने खानदान नूं इकट्ठा करके उन्हां नूं तुहाड़ियां शानां सुणाना और मैं सुणाना जांदा ए वाह वाह कहंदे जांदे ने ओ सूफी साहब दी दावत ते आण वाले हो अज मैं तुहानूं दस्सां का के ए जिहड़ियां कनोपियां लाईआं जे ए जिहड़ियां छन्नियां लाईआं जे ए जिहड़ा खर्चा कीता से इहदा मुल केवे इहदी कदर केवे सरकार ने फरमाया अबू आमिर तीन काम पक्के हुजूर केड़े केड़े फरमाया जन्नत दे अठो दरवाजे खुल गए नी नंबर दो फरिश्ते तेरी मफरत दियां दुआवां पे बनने ने और नंबर तीन जिवें अल्लाह ने तेनू माफ फरमाया है कयामत तक जेड़ा मेरा गुलाम इवें यार मेरियां शाना बयान करेगा अल्लाह उहदे गुनाहां नूं ही रहमत दे पानी नाल साफ कर देवेगा हुण जेड़ा बंदा ना बोले मैनू बाहर निकलने दस के जाए इस गल ते असीं बोलने वारसी साहब मैं उहनूं जोंग टू जोंग जैज टू जैज टेलीनार टू टेलीनार फ्री पैकेज ते सुभान अल्लाह ना खवावां ते मेरा नाम बदल लेना है मेरे नाल मिलके बोलो फलक के नजारों समी की बहारों सभी दे मनाओ हुजूर आ गए हैं हुजूर आ गए हैं हुजूर आ गए हैं हुजूर आ गए हैं हुजूर आ गए सहारो खबर ये सुनाओ हुजूर आ गए ताजर गोलड़ा पीर मेरे अली आफरमान दिन होवे खैर नसीबां दी नसीबा दी भी खैर होवे बकर वाले हो एक बारी मेरी झोली गरात पा के सारा मजमा मोले होवे खैर नसीबां दी होवे खैर नसीबां दी रब दा साल हकूमत करन वाला कुर्सी ते खलो के अपनी वर्दी दा मुक्का लहरा के कहंदा सी मैं वर्दी कोई नहीं लानी ए पाकिस्तान दे सिया सफेद दा मालिक ने आई कसम है दुबई दे एक हॉस्पिटल दे अंदर बड़ी गंदी बीमारी दे अंदर मरया है उदी मैयत कराची दे अंदर आई है चंद बंदियां ने जनाजा पढ़िया है एक फौजी उधर एक फौजी गन लेके उधर और आईडी कार्ड चेक करके अगलियां जनाजा पढ़न दिता है जल्दी जल्दी कबर विच दफना के उत्तू मट्टी बराबर पे कर दे सन कोई राती कट के ना लै जाए मैं उस सदर दा ना ना लेना चाहता समझदार बंदे पहुंच गए ने चंद बंदियां ने जनाजा पढ़िया है और एक पासे मुल्क दा बादशाह जिन्हें जिस्मत हुकूमत की थी है और एक पासे यतीम खाने चौक दे अंदर रहमतुल आलमीन मस्जिद दा खतीब जिहड़ा व्हील चेयर ते बैठ वाला खुदा दी कसम है जनाजा उठिया बड़े बड़े बादशाहों ने उंगलियां दन्ना थले रख लिया और लाहौर की हवाओं फजाओं में एक ही आवाज आ रही थी कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या लाहो कलम तेरे उठा रखे और इन्हां नूं किसे कमीने दुनियादार दा सवाल ही ना करे मेरी मावां भैणां जिथों आईआं ने अल्लाह उन्हां दे घरां दे अंदर खैरात नाजिल फरमाए बरकत नाजिल फरमाए सारा मजमा एक वारी मेरे नाल शरीक होके बने होवे खैर नसीबां दी होवे खैर नसीबां दी रब दा
मुमताज कादरी दी भी बन गई। रावल पिंडी के सादकाबाद के इलाके में रहने वाला, जिथे बंदा एक गली भुल जाए तो दूसरी गली लभनी नने, किसे नु नहीं सी पता पंजवें दर्जे ना पुलसिया असा ना गवांडिए, जदों कोहसार मार्केटा विच उसने पूरी मैगजीन लाई ना। एक साफ ही ने आके माइक मुंह ने नेड़े आख्या, उस आख्या क्यों मारे आई, उस आख्या ये गुस्ताख था और मैंने सुना है गुस्ताख की एक ही सजा है, सरतन से जुदा है। कसम ले ले ऐ पत्थर वाले, ए एजुकेटेड लोगन, पढ़ा लिखा मजमा है, और पुलिसिए भी बीच बैठे होसन, फौजी भी बीच होसन, पूरी दुनिया का कानून है किसी हाई प्रोफाइल बंदे को जाती गार्ड कतल कर दे नाल आले ते लाजमे उन्हें फायर मार दे, उसते पर्चा नहीं होने लगा, अगर होया भी तो नॉर्मल जहा उसी त्रिया दिन बाद बरी हो जा सी, क्योंकि उसने वड्डे नुकसान तो बचाया है और उन्होंने दहशतगर्द को मारे है। जदों मुमताज कादरी ने